Hello students, welcome again to your very own channel Drub. Today's topic has something to do with the things in my background. So obviously we are going to learn something about plants today, students. So the topic that we are going to start today is transpiration. So without wasting time, let's get started. So the first question that comes to my mind is, what exactly is transpiration? We have already done this in class 8, students. Here in class 10 we are going to do it in a bit of a detail. So imagine बहुत ज्यादा गर्मी चल रही है मंथ ऑफ मे एंड यू आर वॉकिंग एट से 12 और 1 o'clock इन द आफ्टरनून. यू आर फीलिंग डैम हॉट स्टूडेंट्स, ठीक है. नाउ ऑल ऑफ सडन यू एंटर इनटू अ लेन व्हिच इज फुल ऑफ प्लांट्स. व्हाट विल यू फील स्टूडेंट्स? यू विल फील ठंडा ठंडा cool cool. ये ठंडा ठंडा cool cool काई को? It is because of transpiration. So plants give out water, but can we see that water? No, because it is in form of water vapor. This loss of water in form of water vapor from the aerial parts of the plant is called transpiration. एरियल बोला मतलब एवरीथिंग अबाउट दी सॉइल, मतलब स्टेम एंड लीव्स. बट द मेजर अमाउंट ऑफ वाटर लॉस इज गोइंग टू टेक प्लेस थ्रू द गड्डास प्रेजेंट इन द लीव्स. कैन यू रिमेंबर द नेम ऑफ दैट गड्डा स्टूडेंट्स? द नेम इज स्टोमाटा स्टूडेंट्स. सो हियर इज द डेफिनेशन. इट इज इवोपोरेटिव लॉस ऑफ वाटर फ्रॉम द एरियल पार्ट्स ऑफ द प्लांट मेनली थ्रू स्टोमाटा. Transpiration, evaporative loss of water from the aerial parts of the plant, mainly through stomata. Now, कोई भी चीज जो दिखती नहीं है, it is hard to believe, ठीक है? So, there has to be an experiment in which we prove कि हाँ भाई, transpiration तो हो रहा है. So, both the questions here are board questions, students. BQ लिखा मतलब board question. 5 marks each. क्या questions आते हैं? We'll first discuss the experiment and I'll tell you what the question is. सबका answer is present in the experiment itself. So, the first experiment, I'm going to take a well-watered plant. Plant में पानी डालो, जब पानी होगा plant के पास तभी वो बाहर देगा पानी. So, take a well-watered plant. What I'm going to do is, I'm going to tie a polythene bag at the base of the stem, students. ये important है. Okay, I have not covered the pot here. I have tied the stem to the base of the, I have tied the bag to the base of the stem, students. Now this apparatus I am going to keep out in sun for few hours. After few hours, what will I notice? I will notice कि ये transparent polythene के bag के inner surface में there are few water droplets. ये water droplets कहाँ से आया होगा? Obviously प्लांट से आया होगा, बिकॉज पॉलिथिन बैग में प्लांट के अलावा और कुछ नहीं है. सो ऑब्वियसली देर हैज बीन अ लॉस ऑफ वाटर, बट वो लॉस ऑफ वाटर वॉज इन फॉर्म ऑफ वाटर वेपर एंड बिकॉज आउटसाइड कंडीशन थोड़ा सा ह्यूमिड होना चाहिए स्टूडेंट्स, तभी ही ये जो मेरा वेपर है विल कंडेंस टू फॉर्म वाटर ड्रॉपलेट्स. सो दिस एक्सपेरिमेंट विल बी सक्सेसफुल ओनली इफ द आउटसाइड एटमोसफियर इज ह्यूमिड इनफ. अगर आउटसाइड ड्राई हॉट रहेगा तो ये जो वेपर है ये वेपर फॉर्म में ही रहेगा, कंडेंसेशन होएगा नहीं. सो दैट इज नॉट द थिंग दैट वी वॉन्ट. सो नाउ वॉट, नाउ सी वॉट इज रॉन्ग योर, यू लेट मी नो. ये मैंने प्लांट लिया है. Now this is the polythene bag. I have covered it. Now this is the thing, students. I want y'all to tell me what is wrong with this. Okay, what is wrong with this experiment? अगर ये experiment ऐसे लूँगी तो सही है, चलेगा हाँ या ना? So pause the video, go down in the comment section and give the answer now, students. ठीक है? So now यहाँ पे मैंने notice कर लिया
गया तो ऑब्वियसली यहाँ पे प्लांट के अलावा और कहीं से पानी आ ही नहीं सकने वाला था. सो वाटर ड्रॉपलेट्स ऑन द इनर सर्फेस ऑफ पॉलिथिन बैग प्रूव्स दैट देयर हैज बीन ट्रांसपीरेशन. स्टूडेंट्स प्रिकॉशन क्या लेंगे यहाँ पे, प्रिकॉशन लेने वाला है दैट वी आर गोइंग टू टाई द बैग फर्मली अराउंड द बेस ऑफ द स्टेम. क्यों? ताकि जो सॉइल से वाटर सॉइल में सॉइल अपना ये जो पॉट है पॉट में सॉइल है सॉइल में वाटर है तो वो वाटर भी तो इवोपरेट होगा ना. ये वाटर जो इवोपरेट हुआ है सॉइल से शुड नॉट एंटर इनटू द बैग. क्यों नहीं होना चाहिए? अगर वो एंटर हो गए तो मुझे पता नहीं चलेगा कि ड्रॉपलेट्स किधर से आए, प्लांट से आए कि सॉइल से आए. इसीलिए द पॉलिथिन बैग हैज टू बी टाइड फॉर्मली टू द बेस ऑफ द स्टेम to prevent water evaporated from the soil to enter into the bag. We cannot prevent water evaporation from the soil, but what we can do is we can prevent the entry of evaporated water into the bag. Students, abhi control setup kya hoga? Nine standard mein pata hai control setup hota kya hai. It is same as that of experimental setup without the suitable condition. Matlab ki ये जो पानी आया है ये अपनी मर्जी से नहीं आया है, इट इज पक्का एंड पक्का बिकॉज ऑफ ट्रांसपीरेशन. तो ये प्रूव करने के लिए आई हैव टेकन एन एम्प्टी पॉलिथिन बैग, उसको एम्प्टी को टाई कर दो, छोड़ दो. थोड़े टाइम के बाद यहाँ पे ड्रॉपलेट्स दिखेंगे क्या? नहीं. मतलब कि यह बैग में कोई चर्बी नहीं है, ये जो पानी आ रहा है ये पक्का पक्का प्लांट में से ही आ रहा है. सो दिस इज द सेम सेटअप एज दैट ऑफ एक्सपेरिमेंट विदाउट द सूटेबल कंडीशन. यहाँ पे सूटेबल कंडीशन है प्लांट. ओके, सो प्लांट ही नहीं है, प्लांट ही नहीं है तो पानी नहीं आएगा. मतलब दिस कंट्रोल सेटअप इज हेल्पिंग मी प्रूव माई एक्सपेरिमेंटल सेटअप. स्टूडेंट्स सो वो लोग आपको ये दे देंगे, देन वो लोग दे लास्ट व्हाट इज द प्रोसेस बीन स्टडीड. फर्स्ट क्वेश्चन डिफाइन द प्रोसेस, डिफाइन करने का बोलने का. फिर वो लोग बोलेंगे व्हाट इज द प्रिकॉशन, ये रहा प्रिकॉशन. देन दे विल आस्क यू व्हाट आर द फैक्टर्स अफेक्टिंग द प्रोसेस. तो फैक्टर्स आगे ये चैप्टर में करने वाले हैं स्टूडेंट्स. व्हाट इज द कंट्रोल सेटअप, सो एम्प्टी पॉलिथिन बैग, दैट इज इट अबाउट इट. स्टूडेंट्स नाउ ये जो लिक्विड है ना, ये कोई भी लिक्विड हो सकता है. आई हैव टू प्रूव दैट ये जो लिक्विड है इट इज डेफिनेटली वॉटर. सो लेट्स प्रूव इट स्टूडेंट्स. सेम सिमिलर एक्सपेरिमेंट है. आई हैव टेकन अ स्मॉल पॉटेड प्लांट हियर. द सॉइल सर्फेस ऑफ द प्लांट इज कवर्ड विथ पॉलिथिन बैग. क्यों सॉइल सर्फेस को कवर किया है? क्योंकि आई डोंट वॉन्ट वॉटर फ्रॉम द सॉइल टू इवोपरेट आउट एंड कम एंड इंटरफियर विथ माई एक्सपेरिमेंट. तो जो भी सॉइल सर्फेस है दैट इज कवर्ड विथ पॉलिथिन बैग. सॉइल सर्फेस कवर्ड बाय पॉलिथिन बैग टू प्रिवेंट लॉस ऑफ वॉटर बाई इवोपरेशन. आई डोंट वॉन्ट वॉटर इवोपरेशन टेकिंग प्लेस योर स्टूडेंट्स. सो मैंने पॉट लिया, पॉट को मैंने कवर कर लिया पॉलिथिन बैग से. नाउ दिस इज अ बेल जार, बेल जार एक ग्लास का कवर है, ठीक है. सो थोड़े टाइम बाद मुझे क्या दिखेगा? ड्रॉपलेट्स दिखेंगे. सिमिलरली ट्रांसपीरेशन हुआ, वाटर केम आउट इन फॉर्म ऑफ वाटर वेपर एंड वेपर कंडेंस होके ड्रॉपलेट बन गया. नाउ वी हैव टू प्रूव दैट ये जो ड्रॉपलेट्स है ये क्या है? पानी है. तो उसके लिए आई एम गोइंग टू यूज कोबाल्ट क्लोराइड पेपर. आई एम गोइंग टू यूज कोबाल्ट क्लोराइड पेपर. कोबाल्ट क्लोराइड पेपर व्हेन ड्राइज ब्लू स्टूडेंट्स, एंड व्हेन इट इज मॉइस्ट इट टर्न्स इनटू पिंक कलर स्टूडेंट्स. कोबाल्ट क्लोराइड ड्राई ब्लू मॉइस्ट पिंक. तो ये सेटअप में आई हैव टेकन प्लांट, यहाँ पे भी मुझे ड्रॉपलेट्स मिले, यहाँ पे आई हैव टेकन अ कोबाल्ट क्लोराइड पेपर. स्टूडेंट्स ये जो मेरा ब्लू कोबाल्ट क्लोराइड पेपर था विल टर्न पिंक प्रूविंग दैट द ड्रॉपलेट्स आर नथिंग बट वॉटर. नाउ कंट्रोल सेटअप करना पड़ेगा, सेम सेटअप विदाउट द प्लांट. तो यहाँ पे जो मैंने प्लांट नहीं है, कोबाल्ट क्लोराइड पेपर है, वो ब्लू का ब्लू ही रहा. मतलब कोबाल्ट क्लोराइड पेपर को कोई चर्बी नहीं है. इट विल टर्न पिंक ओनली एंड ओनली इन प्रेजेंस ऑफ वाटर. सो वी हैव ऑलरेडी प्रूवन कि हाँ भाई लिक्विड तो निकल रहा है प्लांट से और वो लिक्विड इज नथिंग बट वाटर. हेंस ट्रांसपीरेशन प्रूव्ड इट डज टेक प्लेस स्टूडेंट्स. नाउ आई वॉन्ट टू कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ वॉटर लॉस बाय ट्रांसपीरेशन. पता तो चल गया कि पानी जा रहा है, अभी कैलकुलेट करेंगे कितना पानी जा रहा है. सो लेट्स डू द फर्स्ट एक्सपेरिमेंट स्टूडेंट्स. मैंने ले लिया है प्लांट, वेल वॉटर्ड है. नाउ प्लांट चाहिए और दूसरा चाहिए मुझे ट्रांसपेरेंट पॉलिथिन पैक. सो ऑब्वियसली दिस इज नॉट एग्जैक्टली ट्रांसपेरेंट, थोड़ा बहुत लिखा हुआ है, बट ये मैं इसको पीछे की साइड में ले लूंगी. इट इज एब्सोल्यूटली
Hi students, now क्या कर रहे हैं? We are going to cover our plant with this transparent polythene bag. तो चलो cover करते हैं. Cover करने के बाद am I going to include the pot as well? ऐसे रख सकती हूँ क्या? नहीं students, ऐसे रख नहीं सकती. I don't want to include the soil part of the plant. So I'm just going to tie this bag firmly at the base. So let's tie it. So I have tied the polythene bag firmly to the base of the stem. I have not included the soil part. Now I'm going to keep this out in sun as it is bahut garmi hai. Thode hours ke baad we'll see what do we find students. So students, it has already been 6 hours since I kept the plant out, and in that I can also see the small droplets have already come on the inner surface of the polythene bag. Because the droplets are very less, you can't see it from that far. So let's come closer. Can you all see the small droplets? They are not present on the outer surface, students. See, I'm touching the outer surface. They are present on the inner surface. So these are the droplets of water coming out from the plant, and we have proved transpiration. So now we are going to do a couple of experiments to calculate the amount of water loss by transpiration. Transpiration ho raha hai, proof kiya humne experiment mein. Abhi kitna ho raha hai, wo dekhna hai students. So experiments to calculate the amount of water loss by transpiration. There are 4 experiments in all. ठीक है, 4 में से 2 आर इम्पॉर्टेंट. ठीक है, आई लेट यू नो विच 2. बोथ आर बोर्ड क्वेश्चन स्टूडेंट्स. सो फर्स्ट चिंदी है, वे द प्लांट बिफोर एंड आफ्टर द एक्सपेरिमेंट. पहले एक्सपेरिमेंट चालू होगा, आपने वे किया, समझो 1 kg इज द वेट ऑफ द प्लांट. नाउ यू आर गोइंग टू कीप इट आउट इन सन, सो प्लांट इज गोइंग टू ट्रांसपायर. तो समझो कि आफ्टर the experiment, plant weighs only 800 grams students. So the amount of water loss is approximately 200 grams, approximately 200 ml students. So weigh the plant before and after the experiment. Jo bhi aapka weight loss hoga, that is the amount of water loss by transpiration. Not very important, boards mein nahi aayega. Now ye wala lete hain. Now this is the apparatus. There is a glass jar with a side tube attached, and that side tube is graduated. Graduated मतलब ये yellow markings, मतलब उसमें measurements के ऊपर markings है. So I filled up the entire apparatus with water. There is a small opening through which you can enter a small, you can put a small plant into the apparatus. बाकी पूरा plant आप, बाकी आपका पूरा lid बंद है. तो यहाँ पे evaporation of water का कोई सवाल आता नहीं है students. So आपने डाल दिया plant इधर. ये अपेरेटस है, अभी इसको सन में रखो. प्लांट विल ट्रांसपायर, वाटर इज गोइंग टू बी लॉस्ट बाय द प्लांट बाय ट्रांसपीरेशन. अभी दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट, समझ लो. यहाँ पे जो पानी था बाहर आ गया वाटर वेपर बन के ट्रांसपीरेशन. सो यहाँ पे देर इज अ स्मॉल एम्प्टी स्पेस क्रिएटेड बिकॉज इधर का पानी बाहर आ गया है. सो दिस एम्प्टी स्पेस इज कॉल्ड वॉइड. वॉइड मतलब एम्प्टी स्पेस. नाउ because of transpiration a void is created, and in this void there is a force created called suction force students. So pani bahar gaya, yahan pe ek suction force aa gaya, isliye niche ka water was pulled up. abhi agar niche ka pani upar aa gaya to yahan pe empty space aa jayega because idhar ka pani upar chale gaya. to again void hai, void mein suction force. niche ka pani upar aa jayega to yahan pe void hai, void hai to suction force. ultimately water from the jar is going to be absorbed by the plant. तो ऐसा absorption चालू रहेगा. तो now the water from the side tube is going to decrease. पूरे jar से क्यों decrease नहीं होता? apparatus वैसे set किया गया है कि यहाँ से ही पहले पानी जाएगा. so the यहाँ पे समझो मेरे को 10 ml water loss मिल गया है. तो ये जब 10 ml मेरा पानी यहाँ पे drop हुआ है, ये पूरा का पूरा plant transpire करेगा क्या? the answer is
No students. So agar 10 ml water is absorbed by the plant students, उसमें से थोड़ा सा पानी प्लांट अपने एक्टिविटीज के लिए भी तो रखेगा स्टूडेंट्स. वाटर इज लाइफ. तो प्लांट में इतने सारे रिएक्शंस हो रहे हैं, हॉर्मोन्स बन रहे हैं, एंजाइम्स बन रहे हैं, फलाना ठिकाना, तो इन सब के लिए भी तो पानी चाहिए. तो वो पानी थोड़ा सा, ये जो अब्सॉर्ब समझो 10 ml किया है, उसमें से 1 ml तक पानी विल बी यूज्ड बाय द प्लांट, बट बाकी का 9 ml विल बी गिवन आउट इन फॉर्म ऑफ ट्रांसपीरेशन. प्लांट यूजेस ओनली अप टू 1 or 2% ऑफ द वाटर अब्सॉर्ब, बाकी का पूरा 98 to 99% वाटर इज गिवन आउट इन फॉर्म ऑफ ट्रांसपीरेशन. इसलिए यहाँ पे मैंने लिखा है अप्रॉक्सीमेट अमाउंट ऑफ वाटर लॉस बाय ट्रांसपीरेशन. अगर 10 ml पानी दिस एग्जैक्टली क्या है वाटर अब्सॉर्ब बाय द प्लांट, ये पूरा पानी अब्सॉर्ब किया, उसमें से 1% जितना यूज किया रहेगा, सो मोस्ट ऑफ इट इज गिवन आउट, तो हम बोलेंगे दिस इज द अप्रॉक्सिमेट अमाउंट ऑफ वाटर लॉस बाय द प्लांट. एंड यहां पे एक और वर्ड आई एक्सप्लेन, ट्रांसपीरेशनल पुल स्टूडेंट्स. सो ट्रांसपीरेशनल पुल इज नथिंग बट वाटर लॉस बाय ट्रांसपीरेशन क्रिएट्स अ सक्शन फोर्स व्हिच हेल्प्स इन असेंट ऑफ सैप. असेंट मतलब अपवर्ड मूवमेंट, सैप मतलब वाटर एंड मिनरल्स. सो अगर ट्रांसपीरेशन से पानी बाहर नहीं जाता तो सक्शन फोर्स नहीं आता. सक्शन फोर्स नहीं आता तो अगेंस्ट ग्रेविटी सैप को ऊपर जाने में बहुत प्रॉब्लम होता है स्टूडेंट्स. सो द मेजर फोर्स कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू असेंट ऑफ सैप इज ट्रांसपीरेशनल पुल स्टूडेंट्स. नाउ ये बोर्ड क्वेश्चन है, तीसरा एक्सपेरिमेंट स्टूडेंट्स. आई टेकन टू test tubes, I filled it with same amount of water and I have placed oil on top of it. Oil cube because I don't want water to be given out in form of evaporation. So oil to prevent water evaporation. A में मैंने कुछ नहीं डाला है. B में I have taken a small twig लिया. Test tube उसके अंदर पूरा plant नहीं जाएगा. Twig ले लिया. ये इसको apparatus को दोनों को sun में डाल दिया for few hours. After few hours, what will I notice? में कोई चेंज होने वाला नहीं है. बी में वाटर लेवल इज विल फॉल. तो ये जो अमाउंट ऑफ वाटर गिरा है दैट इज द अमाउंट ऑफ वाटर ऑब्जॉर्ब बाय द प्लांट. एंड द अमाउंट ऑफ वाटर ऑब्जॉर्ब बाय द प्लांट इज अप्रोक्सीमेटली सेम एज दैट ऑफ अमाउंट ऑफ वाटर गिवन आउट इन फॉर्म ऑफ ट्रांसपीरेशन. सो सिमिलरली ये जो अपना फॉल हुआ है अप्रोक्सीमेट अमाउंट ऑफ वाटर लॉस बाय ट्रांसपीरेशन स्टूडेंट्स. सो यहाँ पे ए का क्या काम है, इट एक्ट्स एज अ कंट्रोल सेटअप. मतलब पानी को कोई चर्बी नहीं है, प्लांट है ऑब्जॉर्ब हो रहा है तभी पानी कम हो रहा है. अगर आप बिना प्लांट के रखो तो कुछ होने वाला नहीं है. कंट्रोल सेटअप हेल्प्स अस टू प्रूव आवर एक्सपेरिमेंटल सेटअप स्टूडेंट्स. ओके सो ये बोर्ड क्वेश्चन है, आइडेंटिफाई द फिनोमिना, व्हाट प्रिकॉशन विल यू यूज, व्हाट विल यू ऑब्जर्व, सो ऑन एंड सो फोर्थ स्टूडेंट्स. नाउ कम्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट ऑफ द चैप्टर, गैनॉन्स फोटोमीटर. सो दिस इज गैनॉन्स फोटोमीटर स्टूडेंट्स. बहुत बार बोर्ड्स में क्वेश्चन आ चुका है, सो वी लिसन इट वेरी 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 केयरफुली. सो दिस इज द अपैरेटस. दिस अपैरेटस इज कॉल्ड अ फोटोमीटर. सो नेम द फॉलोइंग में भी आता है, अपैरेटस यूज टू कैलकुलेट द रेट ऑफ ट्रांसपीरेशन. सो अपना आंसर आना चाहिए फोटोमीटर. एंड द नेम ऑफ द साइंटिस्ट हु डिजाइन दिस इज गैनॉन, इसलिए उसका फोटोमीटर. सो दिस अपैरेटस दैट यू कैन सी ऑन द स्क्रीन इज गैनॉन्स फोटोमीटर स्टूडेंट. अब ये फोटोमीटर कैसा है वो देखेंगे. यहाँ पे आई हैव अ बेंट ग्लास कैपिलरी ट्यूब. कैपिलरी ट्यूब बोला है मतलब इट इज रियली वेरी स्मॉल इन डायमीटर. डायग्राम में मैंने थोड़ा ब्रॉड बनाया फॉर द एक्सप्लेनेशन, सॉरी. सो आई हैव अ बेंट कैपिलरी ट्यूब. नाउ ये जो बेंट कैपिलरी ट्यूब है इसका जो हॉरिजॉन्टल आर्म है इसमें दो अटैचमेंट्स है. सो द फर्स्ट अटैचमेंट इज अ ग्रेजुएटेड स्केल स्टूडेंट स्केल विद मार्किंग्स एंड द सेकेंड अटैचमेंट इज कॉल्ड अ रिजर्वॉयर. अभी देखेंगे उसका फंक्शन क्या है. अपैरेटस को क्या करना है, एंटायर अपैरेटस इज फिल्ड विद कलर्ड वाटर एंड आई हैव अ बीकर फिल्ड विद द सेम कलर वाटर. नाउ एक एंड पे आई हैव पुट अ ट्विग. एक प्लांट पूरा प्लांट तो जाएगा नहीं कैपिलरी ट्यूब में. प्लांट लिया उसको कट किया, ट्विग को ये एंड पे डाल दिया. नाउ आई वॉन्ट टू इंट्रोड्यूस एयर बबल इन टू द ट्यूब. तो कैसे करा जाए, फर्स्ट आई एम गोइंग टू टेक द ट्यूब
and put it into the water in the beaker, then take it out for some time, then again put it back into the beaker. So ऐसा करूँगी दो चार बार तो यहाँ पे मुझे एक air bubble दिखेगा. Now ये जो air bubble है in the starting of the experiment should be on the zero mark of the graduated scale. ग्रेजुएटेड स्केल के जीरो मार्क पे मुझे ये मेरा एयर बबल चाहिए. सो अगर मेरा एयर बबल थोड़ा पीछे है, जीरो मार्क के पीछे है, तो क्या करूंगी, दो चार बार और डुबाऊंगी, बीकर में निकालूंगी, डुबाऊंगी निकालूंगी, ऐसे करने से वाटर एंटर होगा, सो बबल इज गोइंग टू ट्रैवल फॉरवर्ड स्टूडेंट्स. ये हो गया. अभी अगर माई बबल हैज सरपास द जीरो मार्क एंड हैज गॉन बियॉन्ड द मार्क, मतलब आगे चले गया, पीछे है तो दो तीन बार उसको डुबाओ तो वो आगे आएगा, पर अगर आगे चले गया है तो उसको पीछे कैसे लाए. ये जो रिजर्वॉयर है इसका यही फंक्शन है स्टूडेंट्स. सो आई विल ओपन दिस कॉर्क, वाटर फ्रॉम द रिजर्वॉयर विल एंटर इन टू द कैपिलरी ट्यूब एंड इट इज गोइंग टू पुश द एयर बबल बैक टू इट्स इनिशियल पोजिशन. आपको बोलेंगे आइडेंटिफाई द अपरेटस, बोलना है गैनोस फोटोमीटर, बोलेंगे लेबल पार्ट वन, बोलने का है रिजर्वॉयर, बोलेंगे गिव इट्स फंक्शन, तो उसका फंक्शन है टू पुश द एयर बबल बैक टू इट्स इनिशियल पोजिशन. रिजर्वॉयर का फंक्शन इज टू पुश द एयर बबल बैक टू इट्स इनिशियल पोजिशन. तो ये मेरा अपरेटस सेट हो गया. ट्विग है, कलर्ड वाटर है, एयर बबल ऑन द जीरो मार्क ऑफ द ग्रेजुएटेड स्केल. नाउ कीप इट फॉर फ्यू आवर्स. क्या होएगा, इधर से ट्रांसपिरेशन होगा, ट्रांसपिरेशन होगा तो वॉइड, वॉइड में कौन सा फोर्स, सक्शन फोर्स, वॉइड सक्शन फोर्स, ऐसा कर करके एब्जॉर्प्शन ऑफ द वाटर विल बिगिन. जैसे जैसे मेरा एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर विल बिगिन वैसे वैसे मेरा एयर बबल इज गोइंग टू स्टार्ट मूविंग फॉरवर्ड. सो एट द एंड ऑफ माई एक्सपेरिमेंट, समझो ये मेरा फाइनल पोजिशन, ये सेम बबल स्टूडेंट, ये उसका इनिशियल पोजिशन, ये फाइनल पोजिशन. This is the distance traveled by the bubble. What does it give me? It gives me the exact amount of water uptake by the plant. Okay? So, samjho ye mera 10 tha gaya 10. So, 10 ml is the amount of water uptake by the plant. But, mere ko uptake calculate karna hai kya? Nahin. Agar mere ko 10 ml uptake mil gaya hai, to transpiration will be approximately 9.5 ml. So, why are we doing this experiment? The aim of the experiment is to calculate the rate of transpiration. Ganon's photometer ka aim kya hai? To calculate the rate of transpiration. But directly milta hai kya wo? Nahin. Pehle kya calculate karna padta hai? Amount of water uptake by the plant. Wo kaise pata chalega? Distance traveled by the air bubble. Jitna distance hai, utna water uptake hai. Water uptake mil gaya, to estimate kar lo rate of transpiration. So, rate of transpiration is the keyword student, वो आना ही आना चाहिए. Now, there are certain limitations to this apparatus. What are the limitations? देखेंगे. First, introducing air bubble is not very easy. Air bubble कभी पीछे रह जाएगा, कभी आगे भाग जाएगा, multiple air bubbles हो जाएंगे. तो, introduction of air bubble is not very easy. First limitation. Second limitation, ये twig है, plant नहीं है. So twig might not remain alive for a long time. मर गया अगर मेरा, मैंने पूरा सेटअप कर लिया, मेरा ट्विग मर गया, मैं सोच रही हूँ कि यार ये भाई आगे बढ़ेगा, भाई भाई आगे बढ़ने वाला नहीं है, बिकॉज ट्रांसपेरेंट ट्विग मर चुका है, मेरा पूरा मेहनत पानी हो गया. सो ट्विग माइट नॉट रिमेन अलाइव फॉर अ लॉन्ग टाइम. And tisra, any outside changes in the temperature will affect the position of the bubble in the capillary tube. Any outside changes in the temperature will affect the position of the bubble in the capillary tube. Because glass has students thoda expand, contract, wo khud apparatus bhi ho sakta hai. So obviously there are certain errors jo aa sakte hai. So these are the three limitations. Bubble introduced easily nahi hota hai. Second, twig might die. And tisra, any outside changes in the temperature will affect the position of the bubble in the capillary tube. This is a 5 marks board question, students. So what we did in the lecture, humne transpiration ko define kiya. बाद में हमने दो एक्सपेरिमेंट्स किए टू प्रूव द ट्रांसपिरेशन. इसके बाद में हमने चार एक्सपेरिमेंट किए टू कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ ट्रांसपिरेशन. ये वीडियो में यू ऑल हैव ऑलरेडी डन 4 बोर्ड क्वेश्चंस स्टूडेंट्स. गैनोन्स फोटोमीटर हो गया, टेस्ट ट्यूब वाला एक्सपेरिमेंट हो गया, और दो जो ट्रांसपिरेशन वाले एक्सपेरिमेंट्स थे वो हो गया.
any doubts you have, you can post it in the comment section below. And if you find this video useful, don't forget to subscribe to my channel. So now the next thing that we are supposed to talk about is types of transpiration. पानी बाहर निकल तो रहा है, experiment में prove कर दिया. उसके बाद में Ganon spotometer में देख लिया कि what is the rate of transpiration. Now we are going to talk about different types of transpiration, students. So different types of transpiration करने से पहले you should know this diagram. This diagram is TS of leaf. Now what do I understand by the term TS, students? TS बोला मतलब transverse section. Transverse section बोला मतलब क्या? ठीक है, so if this is a stem, ये stem का मेरे को TS लेना है, transverse section. I'm going to cut the stem horizontally. Horizontally उसको काटो. And then you are going to have bird's eye view. मतलब ऊपर से उसको देखो. This section is called a transverse section, students. So if I want to take transverse section of a leaf, समझो this is the leaf and इसका मुझे transverse section देखना है, I want to know what exactly are the cells present in this. तो कैसे काटेंगे ये, हम इसको transverse section बोला मतलब we are going to cut the leaf horizontally. तो मैंने horizontally leaf को काट लिया and then you are going to have a top view. So ये मेरा ऊपर का surface है, upper epidermis. Epidermis बोला मतलब आउटर मोस्ट लेयर ऑफ सेल, वी ऑलरेडी नो फ्रॉम द लोअर स्टैंडर्ड. एंड ये है मेरा लोअर एपिडर्मिस. सो दिस लाइन, ये जो दिख रहा है अपर एंड लोअर एपिडर्मिस के बीच में भी सेल्स हैं. सो दिस व्यू मैग्नीफाइड ईयर, दिस इज द व्यू. सो हमने क्या लिया था, लीफ लिया, लीफ को ट्रांसवर्स सेक्शन किया मतलब हमने काट लिया हॉरिजॉन्टली एंड देन वी आर हैविंग बर्ड्स आई व्यू. सो ये जो इतना थिन है अपर एंड लोअर एपिडर्मिस, इसके बीच में भी सेल्स है तो इसको हमने मैग्नीफाई कर दिया है. एंड दिस इज माय अपर एपिडर्मिस, दिस ब्लैक लाइन अपर एपिडर्मिस एंड नीचे का ब्लैक लाइन लोअर एपिडर्मिस एंड हियर आर द सेल्स बिटवीन देम. सो दिस इज ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ लीफ, स्टूडेंट्स. बोर्ड क्वेश्चन आता है, ये बनाने के लिए नहीं आएगा, ये डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आता है. बट एनी डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन यू हैव टू नो द डायग्राम इन ऑर्डर टू नो द कंटेंट्स ऑफ द डायग्राम. सो लेट्स स्टार्ट. ये है मेरा ट्रांसवर्स सेक्शन, ऊपर वाला ब्लैक अपर एपिडर्मिस, नीचे वाला ब्लैक लोअर एपिडर्मिस. अपर एंड लोअर एपिडर्मिस के बीच में आई हैव सेल्स ग्रीन इन कलर. ग्रीन बोला है मतलब यहाँ पे क्या होने वाला है, स्टूडेंट्स नाइन्थ स्टैंडर्ड का याद करो एंड बोलो येस द ऑर्गेनिल इज क्लोरोप्लास्ट एंड पिगमेंट कौन सा रहेगा, क्लोरोफिल. तो पूरे के पूरे लीफ में क्लोरोफिल होता नहीं है बिकॉज देखो अपर एपिडर्मिस में ब्लैक कलर बनाया है, मतलब एपिडर्मल सेल्स में क्लोरोप्लास्ट इज एब्सेंट, स्टूडेंट्स. सो अपर एपिडर्मिस के नीचे आई हैव टॉल सेल्स, यू कैन सी दिस टॉल सेल्स, ओके, पिलर लाइक सेल्स कॉल्ड पैलीसेड मीजोफिल. दे आर कॉल्ड पैलीसेड मीजोफिल. पैलीसेड बहुत अरेंज है विदाउट एनी इंटर सेल्यूलर स्पेस. एंड मीजोफिल, मीजो मतलब बीच का, बीच का कहाँ है, लोअर एंड अपर एपिडर्मिस के बीच का है. फिल मतलब कलर है, तो दे आर कलर्ड बिकॉज दे हैव क्लोरोफिल. सो ये है मेरा पैलीसेड मीजोफिल, स्टूडेंट्स. उसके नीचे आ जाता है पैलीसेड मीजोफिल के सेल्स जो है उनके बीच में थोड़ा भी इंटर सेल्यूलर स्पेस दिख रहा है क्या, इंटर सेल्यूलर मतलब स्पेस बिटवीन द सेल, इंटर सेल्यूलर स्पेस, इंटर स्कूल बिटवीन द स्कूल, इंटर सेल्यूलर बिटवीन द सेल्स. इंटर पैलीसेड मीजोफिल में इंटर सेल्यूलर स्पेस जरा भी नहीं है स्टूडेंट, सेल एकदम टाइटली पैक्ड है. पैलीसेड मीजोफिल के नीचे अगर देखूंगी सो आई हैव सेल्स विच आर एनक्लोजिंग लार्ज एयर स्पेसेस. ये दिख रहा था स्टूडेंट्स एयर स्पेसेस एंड दैट इज व्हाई ये सेल्स का नाम है स्पॉन्जी मीजोफिल. सेल का नाम है स्पॉन्जी मीजोफिल. मीजोफिल स्पॉन्जी क्यों है समझ में आ गया, मीजोफिल अगेन बीच में है लोअर एंड अपर एपिडर्मिस. सो मीजोफिल एवरीथिंग बिटवीन द अपर एंड लोअर एपिडर्मिस. पर मीजोफिल के कितने टाइप्स है, टू स्टूडेंट्स. ऊपर वाला टाइप क्या है, पैलीसेड. नीचे वाला टाइप क्या है, स्पॉन्जी. किस में इंटरसेल्यूलर स्पेसेस होते हैं, स्पॉन्जी मीजोफिल में स्टूडेंट्स. एंड वो स्पेसेस का नाम क्या है, दे आर कॉल्ड इंटरसेल्यूलर स्पेस, स्पेस बिटवीन द सेल, स्टूडेंट्स. अभी यहाँ पे मैंने एक वेन बनाया है,
दो तीन कितने भी वेन्स हो सकते हैं. वेन्स बोला मतलब वेन्स के अंदर होंगे वैस्कुलर बंडल, जाइलम एंड फ्लोएम. मुझे फ्लोएम के साथ अभी कोई लेना देना नहीं है, मैं ट्रांसपिरेशन कर रही हूँ, पानी से लेना देना है. तो ऑब्वियसली विच टिश्यू आई एम गोइंग टू मेक योर इज जाइलम. नाउ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, ध्यान से सुनेंगे. जो लोअर एपिडर्मिस है उसमें बीच बीच में गड्ढे दिख रहे हैं, गड्ढे गड्ढे गड्ढे. ये जो गड्ढे हैं दे आर कॉल्ड स्टोमाटा. गड्ढा आर कॉल्ड स्टोमाटा प्लूरल. सिंगुलर बोलना रहेगा तो स्टोमा. स्टोमा मतलब माउथ. तो ये ओपनिंग जैसा लग रहा है ना, दो लिप्स और ये ओपनिंग. ओके सो स्टोमा सिंगुलर, स्टोमाटा प्लूरल. सो मैंने दो लेबल्स लिए साथ में, तो मैंने ले लिया स्टोमाटा. एंड ये जो गड्ढा है स्टोमाटा इज गार्डेड बाय किडनी शेप्ड सेल्स कॉल्ड गार्ड सेल्स. किडनी शेप्ड सेल्स कॉल्ड गार्ड सेल्स. गार्ड सेल्स भी ग्रीन कलर से बनाया है, मतलब उन लोग में भी क्लोरोफिल है स्टूडेंट्स. नाउ अपर एपिडर्मिस के ऊपर एंड लोअर एपिडर्मिस के नीचे मैंने रेड रेड लाइन मार्क किया है. सो दैट इज अ वैक्सी लेयर कॉल्ड क्यूटिकल. वैक्सी लेयर कॉल्ड क्यूटिकल. अभी अगर आप ये लीफ को ध्यान से देखेंगे, कोई भी लीफ को, तो इट शाइन्स व्हेन यू प्लेस इट अंडर द सन और प्लेस इट अंडर द लाइट. ओके सो ये जो शाइन आ रही है ये लीफ में इज बिकॉज ऑफ क्यूटिकल. अगर मैं ये लीफ पे अभी पानी डाल दूँ तो लीफ अब्सॉर्ब करेगा क्या पानी? नहीं. वाटर विल स्टार्ट रनिंग हियर एंड देयर. व्हाई? बिकॉज वैक्स एंड वाटर आर इमिसिबल स्टूडेंट्स. सो द वैक्सी लेयर इज कॉल्ड क्यूटिकल. ऊपर भी है और नीचे भी है. ज्यादा किधर है? अपर एपिडर्मिस में है. बट दिस क्यूटिकल इज इट कंटिन्यूअस इन द थिकनेस स्टूडेंट्स? नहीं, कहीं पे ज्यादा है कहीं पे कम है. सो वील स्टार्ट विथ क्यूटिकल, वील एंड विथ क्यूटिकल. सबसे ऊपर क्यूटिकल, क्यूटिकल के नीचे अपर एपिडर्मिस, अपर एपिडर्मिस के नीचे पैलिसेड मेसोफिल, पैलिसेड मेसोफिल के नीचे स्पॉन्जी मेसोफिल, स्पॉन्जी मेसोफिल के नीचे लोअर एपिडर्मिस. लोअर एपिडर्मिस में गड्ढा है स्टोमाटा गार्डेड बाय गार्ड सेल्स. उसके नीचे अगेन क्यूटिकल. डू इट विथ मी स्टूडेंट्स. दिस साइड ऊपर से नीचे जाएंगे. सबसे पहले क्यूटिकल, अपर एपिडर्मिस, पैलिसेड मेसोफिल, स्पॉन्जी मेसोफिल, लोअर एपिडर्मिस विद द गड्ढा स्टोमाटा गार्डेड बाय गार्ड सेल. सबसे नीचे क्यूटिकल. आई होप दैट दिस इज क्लियर स्टूडेंट्स. अभी क्वेश्चन आएगा, दिस सेक्शन इज देयर, गिव यू द लीफ हियर. ठीक है, सो यही मैंने लीफ लिया है. इसका ट्रांसवर्स सेक्शन देखो, हॉरिजॉन्टली कट किया, फिर हम लोग बर्ड्स आई व्यू देख रहे हैं. नाउ दिस लीफ इज अ डाइकॉट लीफ, मैं बोल रही हूँ. क्यों ये डाइकॉट लीफ है स्टूडेंट्स? देखो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन मार्क दिया है, दिस इज द हिंट. तो ये जो रेड कलर है इससे आपको समझ में आ जाएगा कि ये मोनोकॉट है कि डाइकॉट है. नाइन्थ स्टैंडर्ड में हमने किया हुआ है डिफरेंस बिटवीन मोनोकॉट डाइकॉट का. ये एक पॉइंट है स्टूडेंट्स. सो आई वॉन्ट यू ऑल टू रिमेंबर दैट थिंग एंड पोस्ट योर आंसर इन द कमेंट सेक्शन बिलो. लेट्स सी हु गेट्स इट फर्स्ट. सो ये डाइकॉट लीफ है. ये क्यों डाइकॉट लीफ है? ये आंसर है यहाँ पे अपना रेड लाइंस. अगर आप देखोगे तो आपको ये आंसर अच्छे से समझ में आ जाएगा. राइट तो राइट, रॉन्ग तो रॉन्ग, ट्राई करने में क्या हर्ज है? कमेंट करिए वॉट एवर यू थिंक इज द आंसर. नाउ इफ यू नो दिस, यू वी कैन नाउ प्रोसीड टू थ्री टाइप्स ऑफ ट्रांसपिरेशन. जी हाँ स्टूडेंट्स, देर आर थ्री थिंग्स फ्रॉम विच वॉटर इज गोइंग टू गो आउट ऑफ द प्लांट एंड ऑन बेसिस की कहाँ से पानी बाहर जा रहा है, मैं वो टाइप ऑफ ट्रांसपिरेशन बोल दूंगी. सबसे पहला है क्यूटिक्यूलर ट्रांसपिरेशन. तो क्यूटिक्यूलर ट्रांसपिरेशन में वॉटर लॉस कहाँ से होगा स्टूडेंट्स? वेरी इजी, नो ब्रेनर है ये तो. सो क्वेश्चन में ही आंसर है स्टूडेंट्स. सो क्यूटिक्यूलर ट्रांसपिरेशन में वॉटर लॉस टेक्स प्लेस थ्रू द वैक्सी लेयर कॉल्ड क्यूटिकल. अभी हर एक चीज का लोकेशन फंक्शन बोर्ड क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, ध्यान से सुनेंगे. क्यूटिकल का लोकेशन एंड फंक्शन. क्यूटिकल का लोकेशन करेंगे, इट इज अ वैक्सी लेयर प्रेजेंट ऑन द एपिडर्मिस ऑफ द लीव्स. वैक्सी लेयर प्रेजेंट ऑन द एपिडर्मिस ऑफ द लीव्स, लोकेशन है क्यूटिकल का. फंक्शन, क्यूटिकल वैक्स है स्टूडेंट्स. सो वैक्स एक्चुअली इज गोइंग टू prevent the water from escaping out. Let's see how. Xylem है. Xylem से पानी किधर जाएगा? Xylem में पानी है. It will go to mesophyll cells. आजू बाजू के mesophyll cells में पानी गया. Mesophyll से जाएगा
पैलिसेड अभी यहाँ से वाटर वॉन्ट्स टू एस्केप आउट बट हु इज गोइंग टू प्रिवेंट दैट वाटर एंड वैक्स इनविजिबल है सो क्यूटिकल इज एक्चुअली गोइंग टू प्रिवेंट द वाटर लॉस टू दिस तो वहाँ से पानी बाहर कैसे जाता है अभी देखो कहीं कहीं क्यूटिकल का थिकनेस बहुत कम है स्टूडेंट्स निक्स एंड नॉचेस कहीं कहीं रह जाएंगे तो जहाँ पे वो निक्स एंड नॉचेस है वहाँ से वाटर विल कम आउट इन फॉर्म ऑफ वाटर वेपर एंड व्हेन योर इवोपरेटिव लॉस ऑफ वाटर इज टेकिंग प्लेस थ्रू क्यूटिकल दिस इज क्यूटिक्यूलर ट्रांसपीरेशन स्टूडेंट्स सो मेसोफिल से पैलिसेड से गया है मेरा क्यूटिकल थोड़ा निक्स एंड नॉचेस बाहर गया क्यूटिक्यूलर ट्रांसपीरेशन एक्चुअली क्यूटिकल का फंक्शन क्या है इज टू प्रिवेंट द वाटर लॉस बाय इवोपोरेशन क्यूटिकल इज एक्चुअली गोइंग टू प्रिवेंट द वाटर लॉस स्टूडेंट्स बट थोड़ा बहुत निक्स एंड नॉचेस है जहां से बाहर निकल जाएगा तो फिर उसको हम बोल देंगे क्यूटिक्यूलर ट्रांसपीरेशन नाउ सेकेंड है लेंटिक्यूलर ट्रांसपीरेशन स्टूडेंट्स यहाँ पे द इवोपोरेटिव वाटर लॉस टेक्स प्लेस थ्रू माइन्यूट ओपनिंग्स कॉल लेंटी सेल्स स्टूडेंट्स कॉल लेंटी सेल्स लेंटी सेल्स क्या है दे अभी उसका देखेंगे लोकेशन एंड फंक्शन लोकेशन लेंटी सेल्स आर माइन्यूट ओपनिंग्स प्रेजेंट ऑन द सर्फेस ऑफ बार्क स्टूडेंट्स बार्क बोला मतलब ओल्ड स्टेम बार्क उसके सरफेस पे माइक्रोस्कोपिक ओपनिंग्स है नेकेड आई से नहीं दिखेगी वो जो ओपनिंग्स है वो ओपनिंग्स का नाम है लेंटी सेल्स सो लोकेशन स्मॉल ओपनिंग्स प्रेजेंट ऑन द सरफेस ऑफ बार्क ये कभी खुलते हैं कभी बंद होते हैं दे आर ओपन ऑल द टाइम स्टूडेंट्स लेंटी सेल्स नेवर एवर क्लोज लेंटी सेल्स का फंक्शन करेंगे फंक्शन ऑफ लेंटी सेल्स इज दैट इट हेल्प्स इन गैशियस एक्सचेंज गैशियस एक्सचेंज में हेल्प करेगा स्टूडेंट्स सो ऑक्सीजन अंदर लेगा अगर प्लांट रेस्पिरेशन कर रहा है कार्बन डाइऑक्साइड बाहर देगा एंड अगर प्लांट फोटोसिंथेसिस कर रहा है तो कार्बन डाइऑक्साइड अंदर आएगा ऑक्सीजन बाहर जाएगा इन शॉर्ट गैशियस एक्सचेंज इज गोइंग टू टेक प्लेस थ्रू लेंटी सेल्स बट बिकॉज लेंटी सेल्स आर ओपन एंड दे नेवर क्लोज अगर लेंटी सेल खुला है गैसेस को बाहर और अंदर जाने के लिए थोड़ा सा पानी तो लेंटी सेल्स से भी बाहर जाएगा तो जो पानी लेंटी सेल्स से बाहर जा रहा है इज लेंटिक्यूलर ट्रांसपीरेशन नाउ कम्स द थर्ड एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ ट्रांसपीरेशन दैट इज स्टोमैटल ट्रांसपीरेशन स्टूडेंट्स स्टोमैटल ट्रांसपीरेशन बोला मतलब इवोपोरेटिव वाटर लॉस कहाँ से होगा थ्रू द गड्ढा कॉल्ड एज स्टोमाटा मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वाटर लॉस टेक्स प्लेस थ्रू स्टोमाटा स्टूडेंट्स सो तीन ट्रांसपीरेशन किए हैं सबसे पहले क्यूटिक्यूलर किया लेंटिक्यूलर किया एंड उसके बाद में हमने किया स्टोमैटल अभी स्टोमैटा का लोकेशन फंक्शन स्टोमैटा क्या है दे आर माइन्यूट ओपनिंग्स प्रेजेंट इन द एपिडर्मिस ऑफ द लीफ स्टूडेंट्स एंड दे आर मोर इन द लोअर एपिडर्मिस में ज्यादा है अपर में बता सकते हैं ठीक है एक थोड़े कम है यहाँ पे मैंने बताया ही तीन लोअर में है तो अपर में मैंने बताया नहीं है बट अपर एपिडर्मिस माइट ऑल्सो शो स्टोमाटा बट दे विल बी वेरी लेस इन नंबर कंपेयर टू द लोअर एपिडर्मिस तो लोकेशन ऑफ स्टोमाटा माइन्यूट ओपनिंग्स प्रेजेंट इन द सर्फेस ऑफ लीफ या इन द एपिडर्मिस ऑफ द लीफ मोर इन द लोअर epidermis iska function is same as that of lenticels students stomata helps in gaseous exchange ek sana mein pad diya carbon dioxide andar jata hai photosynthesis ho raha hai chloroplast idhar hai oxygen will be given out students to ye tino jahan se bhi transpiration ho raha hai cuticle stomata lenticel तीनों में से एक का फंक्शन भी ट्रांसपीरेशन नहीं है स्टूडेंट्स सो स्टूडेंट्स राइट दिस इन द बोर्ड फंक्शन मुझे स्टोमेटा का ट्रांसपीरेशन क्यूटिकल का ट्रांसपीरेशन किसी का भी फंक्शन ट्रांसपीरेशन नहीं है क्यों बिकॉज प्लांट बहुत मेहनत से वाटर अब्जॉर्ब कर रहा है उससे भी ज़्यादा मेहनत से अगेंस्ट द ग्रेविटी पुश कर रहा है वो वाटर को इन टू द लीव्स फेंकने के लिए क्या नहीं सो प्लांट विल ट्राई एज मच एज
इट कैन इन ऑर्डर टू प्रिवेंट द वॉटर लॉस. तो तीनों में से एक का भी फंक्शन ट्रांसपिरेशन नहीं है स्टूडेंट्स. क्यूटिकल, लेंटिसेल एंड स्टोमेटा तीनों का लोकेशन फंक्शन आना चाहिए. नाउ बोर्ड क्वेश्चन आ रहा है, आई वॉन्ट यू ऑल टू डू दिस डायग्राम विथ मी. स्टोमेटा का हम लोग मैग्निफाइड वर्जन बनाएंगे. वी आर गोइंग टू ड्रॉ ओपन स्टोमेटा बिकॉज दैट इज द थिंग दैट इज मोस्ट कॉमनली आस्क्ड. सो ग्रैब अ पेन एंड अ पेपर एंड डू द डायग्राम विथ मी. पॉज करो वीडियो, जाओ पेन पेपर लेके आओ एंड ये डायग्राम मेरे साथ करो. ये बहुत बार बोर्ड में आ चुका है स्टूडेंट्स. सो लेट्स बिगिन. सबसे पहले गार्ड सेल्स बनाएंगे. स्टोमेटा तो गड्ढा ही है ना, तो गार्ड सेल कौन सा शेप है? किडनी शेप्ड है. सो राजमा बनाना है, एक राजमा बाजू में दूसरा राजमा, राजमा वन राजमा टू, गार्ड सेल वन गार्ड सेल टू एंड बीच में जो गड्ढा है वो स्टोमेटा है. अभी ये जो इनर लाइन होती है ना गार्ड सेल की, थिक होती है, तो इनर लाइन को थिक कर देंगे, इनर वॉल थिक कर दिया. अभी गार्ड सेल लिविंग है तो न्यूक्लियस बनाएंगे. प्लांट्स है तो ऑब्वियसली इट विल हैव बिग वैक्यूम एंड क्लोरोप्लास्ट ग्रीन डॉट्स. तो ये हो गया. अभी ये जो गार्ड सेल है इसके बाजू में एपिडर्मल सेल्स भी तो है स्टूडेंट्स. सो नाउ आई एम गोइंग टू ड्रॉ एडजॉइनिंग एपिडर्मल सेल. वेरी इजी हो गया. स्टोमेटल अपरेटस बोलो, स्टोमेटा बोलो, वन एंड द सेम. ये मेरा एपिडर्मल सेल है, this is the guard cell and this is the opening. अभी labels करेंगे. इसको epidermal cells बोलो या accessory cells बोलो. accessory, the epidermal cells which surround the guard cell. epidermal cells which surround the guard cell are also called accessory cells students. अभी ये आ गया मेरा guard cell. this you can label as nucleus, क्लोरो प्लास्ट, वैक्यूल एंड अभी आ जाएगा आपका गड्ढा. ये जो गड्ढा है ये गड्ढा है स्टोमा. गड्ढा इज कॉल्ड स्टोमा, सिंगुलर है, एक ही गड्ढा है इसीलिए स्टोमा. दिस इज द डायग्राम ऑफ स्टोमेटल अपेरेटिस स्टूडेंट्स. तीन मार्क के लिए बनाने आता है, सुपर इजी. ठीक है, मैंने स्टोमेटा ओपन बनाया है. देखो ये गड्ढा ओपन है, ये क्लोज भी बना सकते हैं बट मोस्टली आपको ओपन वाला ही आएगा. सो एक्सेसरी सेल्स या एपिडर्मल सेल्स, गार्ड सेल्स बनाने का दो राजमा, बीच में जगह दोने का स्टोमा, स्टोमा ओपनिंग एंड देन यू लेबल वॉट एवर प्लांट्स. न्यूक्लियस है, वैक्यूल है, क्लोरोप्लास्ट है. सो यहाँ पे अपना टाइप्स ऑफ ट्रांसपिरेशन खत्म हो गया स्टूडेंट्स. सो दैट इज इट फॉर द लेक्चर. आई वॉन्ट यू ऑल टू स्टॉप विशिंग एंड स्टार्ट डूइंग द थिंग्स दैट यू रियली वॉन्ट इन योर लाइफ स्टूडेंट्स. How did you find the lecture? You can always post it in the comment section below. I am always happy to help y'all.